कभी कभी जब आप जल्दी जल्दी खाना खाते हैं अथवा खाते समय बातें करते हैं तो आपको खांसी या हिचकी आती है अथवा घुटन का भी अनुभव होता है। लेकिन ऐसा क्यों? यह भोजन के कणों के श्वास नली में प्रवेश करने के कारण होता है। श्वास नली नाक से आने वाली वायु को फेफड़ों तक ले जाती है और यह फूड पाइप के साथ साथ चलती है। मतलब गले में वायु एवं भोजन मार्ग एक ही होते हैं। फिर सोचने वाली बात यह है कि भोजन को श्वास नली में प्रवेश करने से किस प्रकार से रोका जा सकता है। सुनिएगा, भोजन निगलने के समय एक मांसल रचना वाल्व का कार्य करती है जो श्वास नली को ढक लेती है तथा भोजन को गले द्वारा अंदर जाने देती है। यहीं पे संयोगवश यदि भोजन के कण श्वास नली में प्रवेश कर जाते हैं तो हमें घुटन का अनुभव होता है और हिचकी अथवा खांसी आने लगती है।